जी वेलकम फ्रेंड, हम मौजूद हैं एक बाग में। यहाँ आपको दिखा रहे हैं खूबसूरत से आम। आम का कलर बहुत प्यारा है, देखें जी कैसा कलर और कैसा आम। एक साइड से साफ का दूसरी साइड से ज़रा सुर्ख नज़र आ रहा है, तो काफ़ी बड़े हो चुके हैं। आप यहाँ पे देखें कितनी खूबसूरती में। यहाँ जो देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पे माल्टे भी लगे हुए हैं। ये हरे पत्तों वाला पौधा। यहाँ आपको वो दिखा रहे हैं अमरूद। फ्रेंड ये देखें अमरूद इतने लगे हुए हैं कि टेनियाँ सब गिर चुकी हैं, ज़मीन की तरफ आ चुकी हैं। बहुत ज़्यादा आम लगा हुआ है, सॉरी अमरूद। तो ये देखें जी, ऊपर परिंदों की आवाज़ें आ रही हैं चहचहाने की। यहाँ पे माल्टे और अमरूद एक साथ लगे हुए, किक्कर पे बने हुए घोंसले चिड़ियों के। क्या खूबसूरत घोंसले बनाए गए हैं। ये देखें जी, ये घोंसले, ये घोंसला एक टूट चुका है। यहाँ आपको दिखाते हैं, ये जी देखें इनके ये बैठने की जगह। ये आड़ू तकरीबन ख़त्म हो चुका है। बाकी अमरूद वगैरह ये सब, ये सामने लगी खजूर छोटी सी। बाग के मुख्तलिफ किस्म के पौधे, आम के भी मुख्तलिफ किस्म के पौधे नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे देखें बिजली की तारें उगलती हुई, साथ छोटे पौधे आम के। ये है हमारे गांव की सुबह और खूबसूरती के नाज़र। फ्रेंड यहाँ पे देखें शहद बैठा हुआ है बड़ा सा, ये देखें। तो दोस्तों एक चीज़ और है, यहाँ पे एक घोंसला पड़ा हुआ है। ये घोंसला भी कमाल का है। यहाँ आपको दिखाते हैं, ये सामने ऊपर एक बैठने की जगह मौजूद है, इधर से नीचे भी बैठने की जगह मौजूद है। यानी कि जो ऊपर बैठा है वो नीचे नहीं आ सकता। तो यहाँ ऊपर से एक दरमियान में बना हुआ है एक घोंसला। ये खूबसूरत सा पौधा। यहाँ पे भी लाइन लगाई गई है पौधों की, कुछ चीकर, अमरूद, फरीन के पौधे। ये आम कलम के ही गए हैं। यहाँ पे देखें हरियाली सब्जा, क्या खूबसूरत व्यू है।